एक खूबसूरत सुबह थी। सूरज की नरम किरणें जमीन पर बिखर रही थीं। एक गधा जिसका नाम गोलो था, 4 पहियों वाली लकड़ी की गाड़ी खींच रहा था। गाड़ी पर घास, लकड़ियां और कुछ फल लदे हुए थे। गोलो आज बहुत खुश था क्योंकि उसे पहली बार जंगल की सड़क पर अकेले गाड़ी ले जाने का मौका मिला था। हवा में ठंडक थी और परिंदे चहचहा रहे थे। गोलो के दिल में एक अजीब सा जोश था। वो खुद से कह रहा था कि आज सबको दिखाऊंगा कि मैं भी किसी शेर से कम नहीं। वो तेज कदमों से दौड़ने लगा। गाड़ी के पहिए जोर जोर से चरचराने लगे। दरख्तों के साए सड़क पर लहराने लगे। गोलो के दिल में गुरूर आने लगा। वो समझने लगा कि पूरी दुनिया उसकी रफ्तार देख रही है। हवा के झोंके उसके कानों के पास सीटियां बजाते गुजर रहे थे। परिंदे हैरान होकर देखते और बंदर एक दरख्त से दूसरे पर जाकर हंसी दबाते। मगर गोलो को किसी की परवाह नहीं थी। वो बस अपनी तेज दौड़ पर फख्र महसूस कर रहा था। अब गोलो की रफ्तार हद से ज्यादा बढ़ गई थी। उसके कदम जोर से जमीन पर पड़ रहे थे और गाड़ी पीछे से उछल रही थी। जंगल के किनारे कुछ खरगोश और हिरन खड़े थे जो उसे हैरत से देख रहे थे। एक बंदर बोला, ये तो पागल हो गया है, इतनी तेजी से कौन दौड़ता है? गोलो ने उनकी बात सुनी मगर हिनना कर कहा, मैं दूसरों की तरह शिस्त नहीं हूं, मैं ताकतवर गधा हूं। उसके चेहरे पर गुरूर की चमक थी। रास्ते में कुछ कांटेदार झाड़ियां आए मगर उसने ध्यान नहीं दिया। पहिए इन झाड़ियों से टुकराकर चरचराने लगे, लेकिन गोलो को परवाह नहीं थी। गाड़ी में रखी घास हुआ में अड़ने लगी। दरख्तों की शाखें झूमकर जैसे खबरदार कर रही थीं कि खतरा आगे है। मगर गोलो ने अपनी रफ्तार मजीद बढ़ा दी। वो अपने दिल में कहने लगा, अगर शेर भी आ गया तो मैं नहीं रुकूंगा। जंगल की खामोशी में अब सिर्फ गाड़ी की आवाज गूंज रही थी। सड़क के किनारे एक बड़ा दरख्त था जिसके नीचे जंगल का बादशाह शेर खान आराम कर रहा था। दोपहर की धूप तेज थी और वह नीम ख्वाब में गनूदगी के आलम में था। मगर अचानक उसे जमीन के हिलने का एहसास हुआ। शेर ने अपनी आंखें खोलें। सामने से धूल का तूफान आ रहा था। वो उठ बैठा और हैरत से देखने लगा कि एक गधा तेजी से गाड़ी खींचता सीधा उसकी तरफ आ रहा है। शेर के चेहरे पर हैरत छा गई। ये क्या तमाशा है, उसने खुद से कहा। गोलो ने शेर को देखा मगर रखने के बजाय चलाया। रास्ता छोड़ दो बादशाह सलामत, आज मैं रखने वाला नहीं। शेर चौंक गया। उसे यकीन नहीं आया कि एक गधा उससे बात कर रहा है। शेर के संभलने से पहले ही गाड़ी के पहिए उसके पंजों से टकरा गए। शेर के मुंह से एक जोरदार धाड़ निकली और जंगल गूंज उठा। गोलो आगे बढ़ गया जैसे कुछ हुआ ही न हो। शेर खान गुस्से से तलमला उठा। उसने पंजा जमीन पर मारा और मिट्टी उड़ गई। उसकी धाड़ इतनी जोरदार थी कि दरख्तों पर बैठे परिंदे उड़ गए। बंदर दरख्तों पर छिप गए। हिरन दूर भाग गए। सब हैरान थे कि जंगल का बादशाह क्यों चीख रहा है। शेर गराया, मुझे एक गुधे ने टक्कर मारी है। जंगल में खामोशी छा गई। फिर कुछ बंदर हंसने लगे मगर फौरन चुप हो गए। शेर ने ऐलान किया, मैं इस गुधे को नहीं छोड़ूंगा। आज उसे सिखाऊंगा कि बादशाह से टकराने का अंजाम क्या होता है। उसने अपनी दम झटकी और उसकी आंखों में खून की लाली छा गई। शेर के गुस्से की गर्मी से फजा सनसनाने लगी। हवा रख गई। परिंदों ने गाना बंद कर दिया। शेर ने गोलो के पहियों के निशानात सूंघने शुरू किए। जंगल के सब जानवर रास्ते से हटने लगे। एक बेखबर गधा अपने अंजाम की तरफ दौड़ रहा था। गोलो जंगल के अंदरूनी हिस्से में पहुंच गया था। अब रास्ता ऊंचा नीचा होने लगा। गाड़ी कभी उछलती कभी रखती मगर गोलो का गुरूर बरकरार था। उसने पीछे मुड़कर भी नहीं देखा। इसके जहन में एक ही ख्याल था, मैं आज सबको दिखा दूंगा कि गुधे भी ताकतवर होते हैं। नदी के पास पहुंचकर वो थोड़ा सस्त हुआ मगर फिर दोबारा तेजी से चलने लगा। नदी के किनारे चंद खरगोश खड़े थे जो उसकी रफ्तार देखकर हंसने लगे। गोलो ने उनकी तरफ देखा और हनहनाया, देखो मैं जंगल का सबसे तेज जानवर हूं। मगर अचानक एक साया उसके ऊपर पड़ा। नदी के पानी में शेर की परछाएं नजर आ रही थी। शेर खामोशी से उसके पीछे पहुंच चुका था। गोलो को कुछ खबर न थी कि उसका अंजाम करीब है। शेर ने रफ्तार बढ़ाई और दरख्तों के पीछे छिपकर गोलो के पीछे चलने लगा। उसके पंजे नरम जमीन पर पड़ते मगर आवाज न आती। गोलो अभी भी गुरूर में मस्त था। उसने अपनी गर्दन ऊंची कर रखी थी। शेर के चेहरे पर एक खफीफ मुस्कुराहट आ गई। यही वो जानवर है जिसने बादशाह को टुकर मारी थी, उसने सोचा। शेर ने रास्ते का जायजा लिया। सामने एक तंग मोड़ था जहां गाड़ी मुड़ नहीं सकती थी। वो तेजी से आगे बढ़ा और इस मोड़ के करीब जाकर छिप गया। गोलू तेजी से इसी समत बढ़ रहा था। दरख्तों की शाखें कांप रही थीं। हवा रखी हुई थी और अगले ही लम्हे जब गोलो मोड़ काटने लगा, शेर जोर से छलांग मारकर उसके सामने आ गया। गोलो के कदम रख गए। गाड़ी के पहिए मिट्टी में घुस गए। उसकी आंखों में खौफ की झलक उभर आई। शेर गराया, तो यही है वो गधा जिसने मुझे मारा था। गोलो के मुंह से अल्फाज न निकले। शेर ने करीब आकर कहा,
गुरूर हमेशा इंजाम लाता है। तूने आज वही किया जो कम अक्ल करते हैं। गोलो ने कांपती आवाज में कहा। मैंने जानबूझकर नहीं किया बादशाह सलामत, मैं बस तेज दौड़ रहा था। शेर ने गुस्से से कहा। तेजी का नहीं, अक्ल का नाम जिंदगी है। गोलो के कान नीचे झुक गए। शेर ने धाड़ कर गाड़ी के पहिए पर पंजा मारा। गाड़ी उलट गई। गोलो जमीन पर गिर गया। जंगल में खामोशी छा गई। हवा रक गई और शेर आहिस्ता से बोला, याद रख, ताकत का गुरूर अक्ल को अंधा कर देता है। फिर वो पीछे मड़कर चल दिया। गोलो बेजान सा जमीन पर पड़ा रह गया। अगली सुबह सूरज तुलुआ हुआ। परिंदे वापस चहचहाने लगे। बंदर, हरन और खरगोश सड़क के किनारे जमा हो गए। वो अल्टी गाड़ी और गोलो को देख रहे थे। गोलो अब हरकत नहीं कर रहा था। एक बूढ़ा कौवा बोला, गुरूर हमेशा गिराता है, चाहे वो इंसान का हो या जानवर का। बंदर ने अफसोस से सिर हिलाया। कल तक ये खुद को शेर समझ रहा था, आज देखो कहाँ पड़ा है। नदी का पानी बहता रहा, जैसे वक्त भी उसके गुरूर को बहा ले जा रहा हो। शेर दोबारा दरख्त के नीचे जाकर बैठ गया, मगर उसकी आंखों में सख्ती नहीं, नरमी थी। वो जानता था कि सबक मिल गया है। जंगल के कानून ने एक बार फिर खुद इंसाफ कर दिया था और फजा में सिर्फ एक बात गूंज रही थी, गुरूर का इंजाम पछतावा है और नरमी में ही निजात है।